हेलो गाइस, आप देख रहे हैं फेसबिक एवरीज का ऑफिशियल चैनल। ये हैं हमारे रेड साइडेड एक्लेक्टस का पेयर और ये इस वक्त फीडिंग एक दूसरे को करवा रहा है और दो चिक्स को भी रेज कर रहा है। इस पेयर की एज इस वक्त 6 साल है और ये एक साल में तकरीबन 5 से 6 क्लच प्रोड्यूस करता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। थैंक यू।